तुमने कभी ऐसा कबूतर देखा है जो अपने ही दोस्त से थक गया? कबूतर पेड़ की डाली पर आराम कर रहा था। तोता उड़ते हुए आता है। तोता बोला, कबूतर भाई, नीचे झील में सोने की मछली है, चल पकड़ते हैं। कबूतर बोला, सच में? तोता हंसकर बोला, हाँ, पर पहले आंख बंद कर कूदना होगा। कबूतर आंख बंद कर झील में कूदता है। छपाक, पानी चारों ओर उड़ता है। तोता हंसते हुए बोला, मछली तो नहीं मिली, पर नहाना फ्री में हो गया। अचानक कबूतर बोला, अरे मूर्ख तोते, अब तेरा फोन पानी में गिर गया। तोता चौंक गया, क्या? अब बताओ दोस्तों, किसकी गलती थी? कमेंट में जरूर बताओ और लाइक सब्सक्राइब दबाना मत भूलना।